दीदी का फोन। हेलो। हाँ दीदी। हाँ दीदी, क्या कर रही है आप? खाना बनाया आपने? अभी तक तो मैंने खाना बनाना शुरू भी नहीं किया। हाँ दीदी बनाया ना, बनाया है, बस तड़का देना बाकी है, गरम करके रखना है। अच्छा ठीक है, हम लोग आ रहे हैं 10 मिनट में। 10 मिनट चलेगा दीदी, चलेगा। आ जाओ आ जाओ, बना के। हाँ हाँ चलेगा, बनाया बनाया, हाँ आ जाओ।